بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. کہ سورہ یوسف میں حضرت یوسف کا واقعہ پوری ڈیٹیل کے ساتھ بیان ہوا ہے، اور نبیوں کا واقعہ تھوڑا سا ادھر تھوڑا سا ادھر تھوڑا سا ادھر بیان ہوا ہے، مگر یوسف علیہ السلام کا پورا واقعہ اللہ نے ایک جگہ بیان کیا، اور اس واقعے کو اللہ نے احسن القصص کہا ہے، سب سے بہترین واقعہ. عروج و زوال کی پوری داستان ہے حضرت یوسف کے واقعے میں، اور یوسف علیہ السلام کے پورے واقعے کو ہم تین پوائنٹ میں بیان کر سکتے ہیں. پورے واقعے کا خلاصہ تین پوائنٹ ہے، تین چیزیں ہیں پورے واقعے کے اندر. پہلی چیز ہے ثق بتدبیر اللہ، اللہ کی تدبیر پر بھروسہ رکھو. دنیا والے اپنی پلاننگ کرتے ہیں، اللہ اپنی پلاننگ کرتا ہے. بھائیوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا کہ اس کا کام ختم ہو جائے، اللہ تعالیٰ نے اس کو عزیز مصر کی کرسی پر بٹھا دیا، اس کو مصر کا وزیر خزانہ بنا دیا، اور بھائیوں کو اپنے اس بھائی کے در پہ محتاج بنا دیا. بھائی بیچارے پیالہ لے کر کے جا کے کھڑے تھے اور اپنے بھائی سے بھیک مانگ رہے تھے. تو پہلا سبق ہے یوسف علیہ السلام کے واقعے میں ثق بتدبیر اللہ، اللہ کی تدبیر پر بھروسہ رکھو. دوسرا سبق کیا ہے؟ الصبر علی قدر اللہ، اللہ کی تقدیر پر صبر کرو. یوسف علیہ السلام نے صبر کیا، بھائیوں نے کنویں میں ڈالا صبر کیا، جیل میں گئے صبر کیا، جھوٹا الزام لگا صبر کیا. یوسف علیہ السلام کے باپ اپنے بیٹے سے جدا ہوئے صبر کیا. تو یہ دوسرا سبق ہے یوسف علیہ السلام کی سٹوری میں کہ اللہ کی تقدیر پر صبر کیا جائے، صبر کا بدلہ بڑا اچھا ہوتا ہے. اور تیسرا سبق ہے لا تیأس من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس مت ہو. نہ یوسف مایوس ہوئے نہ یوسف کے باپ مایوس ہوئے، روئے، تکلیف ہوئی، غم کا اظہار کیا، مگر مایوس نہیں ہوئے، اللہ کی رحمت کی آس ہمیشہ لگائے. تو یہ تین پوائنٹ ہیں، پورا یوسف علیہ السلام کا واقعہ ان تین پوائنٹ کے اندر آ جاتا ہے. یوسف علیہ السلام ایک خواب دیکھتے ہیں، 11 ستارے، چاند، سورج میرے آگے سجدہ کر رہے ہیں. حضرت یوسف نے اپنا یہ خواب اپنے باپ کو بتایا، حضرت یعقوب کو. اب حضرت یعقوب اپنے بچے سے کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. قال یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا، اے میرے بچے تو اپنا یہ خواب اپنے بھائیوں کے سامنے بیان نہ کرنا ورنہ وہ تیرے خلاف چال چلیں گے. اس سے ایک سبق یہ تو ملا، ایک سبق تو یہ ملا کہ بڑے جب چھوٹوں کو کوئی بات سمجھائیں تو صرف اتنا نہ کہہ دیں یہ کام مت کرو، جب کوئی کام کرنے سے منع کریں بڑے چھوٹوں کو تو اس کی وجہ بھی بتا دیں، اس کی دلیل بھی بتا دیں. حضرت یعقوب علیہ السلام نے صرف اتنا نہیں کہا اپنے بھائیوں کو یہ خواب بیان مت کرو، کہا اگر خواب بیان کرو گے تو تمہارے بھائی لوگ تمہارے خلاف چال چل سکتے ہیں. اچھا اب جب یہ کہا کہ بھائی لوگ چال چل سکتے ہیں تو ننے منے یوسف کے دماغ میں اپنے بھائیوں کے خلاف ایک قسم کی نفرت، ایک قسم کی گھرنا، ایک قسم کی جو ہے ہیٹ کی بھاونا پیدا ہو سکتی. اس کا آگے جواب دیا، ان الشیطان لکم عدو مبین، ان الشیطان للانسان عدو مبین، شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. میرے بچے تیرے بھائی لوگ تیرے خلاف چال چلیں گے شیطان کے چکر میں آ کر کے، کیونکہ شیطان انسان کا کھلا ہوا دشمن ہے. اچھا ایک سبق اور ملا کہ حسد اتنی بری چیز ہے، حسد اتنی بری چیز ہے کہ ایک انسان کے اچھے خواب کے اوپر بھی حسد ہو سکتا ہے. بھائی یہاں ابھی یوسف علیہ السلام نے صرف خواب دیکھا ہے، مگر یعقوب علیہ السلام سمجھ گئے کہ دوسرے بھائیوں کو اگر انہوں نے خواب کے بارے میں بھی بتایا تو وہ حسد کریں گے. حسد اتنی خطرناک چیز ہے کہ انسان کو اندھا بنا دیتی ہے، اور سامنے والا اگر اچھا خواب دیکھ رہا ہے تو اس پر بھی انسان حسد کرتا ہے. اسی لیے جب یہ ڈر ہو کہ مجھ سے حسد کیا جائے گا تو اللہ کی نعمتوں کو چھپانا بہتر ہے. اگر اللہ نے آپ کو کچھ نعمتیں دی، پیسہ دیا ہے یا کوئی ایسی چیز دی ہے جس پر آپ کو یہ لگتا ہے کہ حسد ہوگا، تو ایز پاسبل اس کو چھپائیے، نعمتوں کو چھپانے کی کوشش کیجیے.
जहाँ आपको हसद का डर हो। ऐसे तो नॉर्मल अल्लाह की नेमतों को जाहिर करने का हुक्म है, मगर हासिदीन के बीच में जहाँ ये डर हो कि हसद होगा, वहाँ अल्लाह की नेमतों को छुपाना चाहिए। बहुत से लोग अपनी दौलत की, अपनी खूबियों की बड़ी तारीफें करते, बड़ा जिक्र करते हैं, ये अच्छी चीज़ नहीं है। अपनी अल्लाह की जो नेमतें अल्लाह ने आपको दी हैं, उनको जहाँ तक मुमकिन हो उनको छुपाने की कोशिश कीजिए। उसके बाद अब भाई लोग मीटिंग कर रहे हैं, मीटिंग क्या कर रहे हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम का मर्डर कर दो। अल्लाह, पैगंबर के बेटे हैं, याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हैं, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पोते हैं, मगर हसद की आग जब दिल में पैदा हो जाए तो नबियों के बेटों को भी अपने भाई के कत्ल पर आमादा कर देते। भाई लोग मीटिंग कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं, उक्तुलु यूसुफ, यूसुफ को कत्ल कर दो, या तो कत्ल कर दो, अवित्रहुहु अर्दा, या कहीं दूर फेंक दो, यख्लु लकुम वजहु अबीकुम, ताकि हमारा बाप सिर्फ हमारा हो जाए। एक बात बोलूं, यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई लोग अच्छे भाई तो नहीं थे, मगर अच्छे बेटे थे। उन्होंने अपने भाई को कत्ल करने का प्लान भी बनाया तो क्यों बनाया, ताकि बाप की मोहब्बत हमें हासिल हो जाए। जितने भी बुरे थे, एक अच्छे बेटे थे, वो अपने बाप से मोहब्बत करते थे और बाप की मोहब्बत में बंटवारा नहीं चाहते थे। आज कितने लोग हैं पांचों टाइम के नमाजी हैं, मगर बाप से ढंग से बात नहीं करते, बाप से कभी मुस्कुरा के नहीं मिलते, कभी बाप की मोहब्बत हासिल नहीं करना चाहते। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाइयों से भी गए गुजरे हैं जो अपने बाप से मोहब्बत नहीं करते। वो लोग एक अच्छे भाई तो नहीं थे, मगर एक अच्छे बेटे थे और अपने भाई को इसलिए कत्ल कर रहे हैं, कत्ल करने की प्लानिंग कर रहे हैं ताकि बाप की मोहब्बत हमें हासिल हो जाए। उसके बाद कहते हैं, वह तकूनु मिन बादही कौमन सालिहीन, अभी कत्ल कर लो, बाद में नेक हो जाएंगे। यह भी शैतान का बड़ा खतरनाक फार्मूला है, अभी गुनाह कर लो बाद में तौबा कर लेंगे, अभी ज़िना कर लो बाद में तौबा कर लेंगे, अभी शराब पी लो बाद में तौबा कर लेंगे, अभी नमाज मत पढ़ो बाद में पढ़ने लगेंगे, अभी हज मत करो बाद में कर लेंगे। भाई वो बाद कब आएगा, कल न कर, कल का कोई भरोसा नहीं। जिस कल पर हम टाल देते हैं तौबा को, जिस कल पर हम टाल देते हैं अच्छे अमल को, वो कल क्या पता हम देख पाएं भी या ना देख पाएं। तो ये शैतान का बहुत बड़ा फार्मूला है, वह तकून उमिन बाद ही कौमन सालहीन, अभी तौबा कर लो बाद में नेक हो जाए। बहरहाल उन्होंने भाई को ले जाके कुएं में डाल दिया। अब कुएं से हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम कहां पहुंचे, अजीज मिस्र के घर में पहुंचे। मार्केट में बिक रहे हैं हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, अल्लाह के नबी हैं हजरत यूसुफ, नबी के बेटे हैं और मार्केट में चंद रुपयों में बिक रहे हैं। अल्लाह, और खरीदने वाला कौन है, अजीज मिस्र है। मिस्र का बादशाह के बाद जो सबसे बड़ा मकाम था वो अजीज मिस्र का था। अजीज मिस्र ने खरीदा, घर लेके आया और अपनी बीवी से आके कहता है कि अक्रमी मसवा, देखो कितना प्यारा बच्चा है, इसकी खिदमत करो, इसका ध्यान रखो, असा अयन फाना, ये हमारा सहारा बनेगा, औ नत्तखिज़हु वलदा, या हम इसे अपना बच्चा बना लेंगे। अल्लाह, अल्लाह वो है जो असबाब पैदा करता है। सगे भाइयों ने भाई नहीं समझा और आज एक पराया आदमी अपना बेटा बनाने को तैयार है, इसको कहते हैं अल्लाह की कुदरत मेरे भाई। अपने भाइयों ने भाई नहीं समझा और यहां एक गैर आदमी बेटा बनाने को तैयार है, अपनी बीवी से कह रहा हम इसे बेटा बना लेंगे। अब बहरहाल हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम अजीज मित्र के घर में रहे और वहीं जवान हो गए। अब जब जवान हुए तो मर्दाना जो खूबसूरती है, एक मर्द जितना हैंडसम हो सकता है, वो खूबसूरती खत्म है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर। इतने हैंडसम है, इतने खूबसूरत है, इतने खूबसूरत हैं कि अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि दुनिया की आधी खूबसूरती हजरत यूसुफ को दी गई थी। अब ये खूबसूरती, देखिए खूबसूरती भी कभी कभी फितना बन जाती है। बाज लड़के जब बहुत खूबसूरत होते हैं तो फिर उनका कैरेक्टर डामाडोल हो जाता है, बाज लड़कियां बहुत खूबसूरत होती हैं तो फिर उनका कैरेक्टर गड़बड़ हो जाता है। खूबसूरती भी बहुत बड़ी आजमाइश है, इसलिए अगर अल्लाह ने आपको खूबसूरत बनाया है, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, इसकी कद्र करो, इसको फितना मत बनाओ अपने। अब हजरत यूसुफ खूबसूरत हैं, अब वो औरत जिसके घर में वो रहते हैं, जिसने माँ की तरह उनको 7 साल की उम्र से लेकर 20 साल की उम्र तक अपने सामने देखा है, वो औरत उनके ऊपर डोरे डाले, और है तो वो उनकी मलका, मगर कुरान ने उनको मलका नहीं कहा। कुरान क्या कह रहा है,
وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا, جس عورت کے گھر میں یوسف رہتے تھے اس عورت نے ان کے اوپر ڈورے ڈالے. قرآن یہ بھی تو کہہ سکتا تھا کہ یوسف کی ملکہ نے, یوسف کے مالک کی بیوی نے ان کے اوپر ڈورے ڈالے, مگر چونکہ اس عورت نے اتنا غلط کام کیا تھا کہ قرآن نے اس کو اس لائق بھی نہیں سمجھا کہ اس کو یوسف کی ملکہ کہا جائے. قرآن کہہ رہا ہے جس عورت کے گھر میں یوسف رہتے تھے اس عورت نے یوسف پر ڈورے ڈالے. وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابَ, اور اس عورت نے گھر کے سارے دروازے بند کر لیے. وَقَالَتْ هَيْتَ لَكَ, اور کہنے لگی اے یوسف میری باہوں میں آ جاؤ. اللہ, اس کو کہتے ہیں مرد کی عزت کا اور مرد کی حیا کا اور مرد کی عفت کا امتحان اس کو کہتے ہیں. بھئی آج تو ایک مرد موقع تلاش کرتا ہے کہ کب اسے کہیں سے کال کوئی مل جائے, کوئی آفر مل جائے اسے برائی کرنے کا. بھئی یوسف علیہ السلام بھی تو مرد ہے نا, انسان ہے نا, آفر مل رہا ہے, اور آفر کون دے رہا ہے؟ خوبصورت عورت دے رہی ہے. کون سی عورت؟ اس دور کی ملکہ ہے وہ عورت, اس دور کے سب سے بڑے منسٹر کی بیوی ہے وہ عورت, اور اسی عورت کے گھر میں یوسف علیہ السلام رہتے ہیں. کوئی ڈاؤٹ کرنے والا نہیں, کوئی سیکیورٹی کیمرہ لگا نہیں ہے, اور عورت خود آفر کر رہی ہے. قال معاذ اللہ, حضرت یوسف نے کہا اللہ کی پناہ میں یہ کام نہیں کر سکتا, معاذ اللہ, اللہ کی پناہ, انہ ربی احسن مثوایا, میرے رب نے تیرے گھر میں مجھے ٹھکانہ دیا, تیرے گھر میں مجھے ٹھکانہ ملا, مجھے سہارا ملا, میں تو بازار میں بک رہا تھا, تیرے گھر میں آ کر کے مجھے پناہ ملی, اور میں تیرے ساتھ اتنا بڑا غلط کام کروں؟ انہ لا یفلح الظالمون, یہ ظلم میں نہیں کر سکتا. اب حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے جب انکار کر دیا تو اس کے بعد دروازے کی طرف بھاگے, عورت پیچھے پیچھے دوڑی, اور ان کا کرتا پکڑا, دوڑنے اور بھاگنے میں حضرت یوسف کا کرتا پھٹ گیا. اور جیسے ہی یہ لوگ دروازے پر پہنچے, دروازہ حضرت یوسف نے کھولا, سامنے عزیز مصر تھا. اب عورت کتنا تیز رنگ بدلتی ہے, تمام عورتیں تو نہیں کہا جا سکتا, مگر عورت کے بھی بہت سارے روپ ہوتے ہیں. اس عورت نے اتنا تیز رنگ بدلا, جیسے ہی دروازہ کھولا اور سامنے اس کا شوہر آیا تو کہنے لگی یہ بتاؤ کہ کوئی تمہاری بیوی کے ساتھ اگر غلط کام کرنے کا ارادہ کرے تو اس کی سزا کیا ہے؟ یا تو اس کو جیل میں ڈال دو یا اس کو بہت سخت سزا دو. اور کہنے لگی دیکھو میں اس سے اپنی عزت بچا رہی تھی اور اس لیے اس کا کرتا بھی پھٹا ہوا ہے, دیکھ لو یہ میری عزت لوٹنے کی کوشش کر رہا تھا. حضرت یوسف علیہ السلام تو خاموش تھے, انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. مگر اسی عورت کی فیملی کا کوئی اور ممبر تھا جو وہاں پر عزیز مصر کے ساتھ آیا, اس نے کہا ابھی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا ہے, اگر کرتا آگے سے پھٹا ہے اس کا مطلب کہ عورت ڈیفنس کر رہی تھی اور کرتا حضرت یوسف کا آگے سے پھٹا ہے, اور اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہے اس کا مطلب کہ یوسف بھاگ رہے تھے, اپنا ڈیفنس کر رہے تھے, اور عورت کی غلطی ہے. کرتا پیچھے سے پھٹا تھا, کرتا پیچھے سے پھٹا تھا. لیکن بہرحال چونکہ بڑے بڑے گھر کا معاملہ تھا, شوہر نے کہا کہ یوسف نظر انداز کرو, اور اپنی بیوی سے کہا کہ اے آئندہ سے تو سدھر جا, کوئی غلط کام مت کرنا. اب یہ بات پورے شہر میں فیمس ہو گئی, پورے شہر میں یہ بات فیمس ہو گئی کہ عزیز مصر کی بیوی نے اپنے غلام کے اوپر ڈورے ڈالے. میرا خیال ہے وقت زیادہ ہو رہا ہے, کل ہم انشاءاللہ حضرت یوسف کے اس بات, یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر عزیز مصر کی بیوی نے ڈورے ڈالے, ان کو غلط کام کرنے پر آمادہ کرنے کی کوشش کی. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی توفیق سے اپنے آپ کو بچا لیا. اب یہ بات جب بہت مشہور ہو گئی کہ عزیز مصر کی بیوی نے ایسا کام کیا ہے, تو جو شاہی دربار کی اور عورتیں تھیں ان لوگوں نے عزیز مصر کی بیوی کو تانے دینے شروع کیے کہ یہ تو اپنے غلام کے ساتھ اس کا چکر چل رہا ہے. تو عزیز مصر کی بیوی نے ان سب کو دعوت پر بلایا اور ان سب کے سامنے چاقو رکھ دیا دسترخوان پر, اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام سے کہا کہ ان کے سامنے سے گزرو. ان کے ہاتھوں میں چاقو ہے اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ان کے سامنے سے گزر رہے ہیں. اتنے خوبصورت تھے حضرت یوسف علیہ السلام کہ ان عورتوں نے حضرت یوسف کو دیکھ کر کے کہا حاشا للہ ما ھذا بشرا, اللہ کی قسم یہ انسان نہیں ہے,
इन हाजा इल्ला मलकुन करीम, ये तो एक फरिश्ता है। और उन तमाम औरतों ने अपनी अपनी उंगलियों को काट दिया, उस चाकू से उनके हाथ कट गए। अब अजीज मिस्र की बीवी ने कहा, ये है वो नौजवान जिसकी मोहब्बत पर मैं फरेफ्ता हूं, जिसको मैं अपने जाल में फंसाना चाहती हूं और जिसको लेकर के तुम मुझे ताना मार रही हो। अब जब अजीज मिस्र की बीवी ने उन औरतों के सामने हजरत यूसुफ की खूबसूरती का जिक्र किया और उनको कायल कर लिया कि हजरत यूसुफ वाकई में इतने खूबसूरत हैं कि अगर मैं उनके साथ गलत काम करना चाहती हूं या मैं चाहती हूं कि वो मेरे साथ गलत काम करे, तो मैं इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, उसने उनको मुतमईन कर लिया। अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम उन तमाम औरतों का टारगेट बन गए। और अजीज मिस्र की बीवी ने साफ कहा, जिसका नाम जुलेखा बताया जाता है, उसने साफ कहा कि अगर यूसुफ मेरी बात नहीं मानेगा तो मैं उसे कैद करवा डालूंगी। अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, अभी तक तो एक औरत का मसला था, अब ये तमाम औरतें उनके पीछे पड़ी और दूसरी तरफ उनके लिए जेल की सजा है, आजादी को कुर्बान करना है, जेल में जाना है। उस नाजुक मोड़ पर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम दुआ करते हैं। क्या दुआ करते हैं? रब्बिस्सिजनु अहब्बु इलैया मिम्मा यदउननी इलैह वइल्ला तसरिफ अन्नी कैदहुन नासबु इलैहिन व अकुम मिनल जाहिलीन। ऐ अल्लाह, ऐ मेरे रब, ये औरतें जिस गुनाह की तरफ मुझे दावत दे रही हैं, उस गुनाह के मुकाबले में जेल और कैद खाना मुझे ज्यादा महबूब है। मैं जेल में जाना तो गवारा कर लूंगा, मगर इन औरतों के साथ बदकारी करना ये मुझे गवारा नहीं है। ऐ अल्लाह, मुझे तू जेल में डाल दे, मैं कैद हो जाऊं, ये मुझे गवारा है, लेकिन मैं इस गलत काम से बच जाऊं। व इल्ला तसरिफ अन्नी, और ऐ अल्लाह, अगर तूने इनकी चाल को नाकाम न किया, अगर तूने इनकी चाल को नाकाम न किया, अस्बु इलैहिन्ना, तो मैं तो कमजोर इंसान हूं, मैं हो सकता है कि उनकी तरफ मायल हो जाऊं, हो सकता है मैं उनकी तरफ झुक जाऊं। व अकुम मिनल जाहिलीन, और मैं जाहिलों में से हो जाऊं, जाहिलों में से हो जाओ। इसका मतलब यह हुआ कि अपनी ख्वाहिशात को शरीयत के ऊपर जो आदमी तरजीह दे वो एक नंबर का जाहिल है। असल इल्म यह है कि इंसान अल्लाह की शरीयत के ऊपर किसी चीज को तरजीह ना दे, शरीयत को सबसे ऊपर रखे। जो अपनी ख्वाहिशात, अपनी डिजायर्स, अपनी इच्छाओं को शरीयत के ऊपर तरजीह दे वो जाहिल है। हजरत यूसुफ कहते हैं कि अल्लाह, तू मुझे बचा ले वरना मैं जाहिलों में सोऊं। बहरहाल अल्लाह ताला ने उनकी हिफाजत की और कई साल तक हजरत यूसुफ जेल में रहे। अब जेल में जब पहुंचे तो जेल में दो नौजवान उनके साथ और जेल में पहुंचे। ये दोनों नौजवान जो थे, इन दोनों नौजवानों ने एक ख्वाब देखा। एक ने ख्वाब देखा कि मैं अपने सर के ऊपर रोटी का टोकरा लेके जा रहा हूं और चिड़िया उसमें से खा रही है, परिंदे उस रोटी में से नोच नोच के खा रहे। दूसरे ने ख्वाब देखा कि मैं अपने मालिक के लिए अंगूर का रस निचोड़ करके शराब बना रहा हूं। ये दोनों ने ख्वाब देखा। दोनों ने हजरत यूसुफ से ख्वाब की ताबीर पूछी, क्योंकि उनको हजरत यूसुफ के साथ जेल में रहते हुए इस बात का अंदाजा हो गया था कि हजरत यूसुफ बहुत नेक हैं और ख्वाबों की ताबीर के माहिर। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम डायरेक्ट चाहते तो उनको ख्वाब की ताबीर बता सकते थे, मगर बड़ा बेहतरीन मौका था कि उनके पास ये दोनों ख्वाब की ताबीर पूछने आए थे। हजरत यूसुफ ने इस मौके को गनीमत जाना और उन्हें तौहीद की दावत दी। या साहिब इस्तिजनी अरबाबुन मुतफर्रिकून खैरुन मिल्लाहुल वाहिदुल कहार। ऐ मेरे कैद खाने के साथियों, एक अल्लाह ज्यादा बेहतर है या इतने सारे माबूद और रब ज्यादा बेहतर है जिनकी तुम इबादत करते हो, जिनको तुम अल्लाह के अलावा पुकारते हो, जिनको तुम मुश्किल कुशा मानते हो। इन्हीं इल्ला अस्मा उन समय तुम उहा अंतुम व आबाउकुम, ये तो बस नाम है जो तुमने और तुम्हारे बाप दादा ने रख लिए। किसी का नाम गरीब नवाज रख लिया, किसी का नाम बंदा नवाज रख लिया, किसी का नाम गौसे आजम रख लिया। मा अनज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ताला ने इसकी कोई दलील नहीं उतारी है। शिर्क से मना किया, तौहीद को समझाया और जब तौहीद का दर्स उनको दे दिया तब उसके बाद उनको ख्वाब की ताबीर बताई। कहा कि तुम में से एक आदमी को फांसी हो जाएगी, तुम दोनों में से किसी एक को फांसी हो जाएगी और उसकी लाश में से परिंदे नोच नोच के खाएंगे।
और दूसरा जो है वो बादशाह को शराब पिलाने की ड्यूटी पर मामूर होगा, उसको बादशाह के यहाँ शराब पिलाने की ड्यूटी मिलेगी। लेकिन हजरत यूसुफ ने ये नहीं बताया कि किसके किसके साथ क्या मामला होने वाला है, लेकिन जिसके बारे में उम्मीद थी हजरत यूसुफ को कि ये बच जाएगा, उससे अकेले में कहा कि जब तुम यहाँ से रिहा हो जाना तो अपने मालिक के पास मेरा नाम लेना, मैं बेकसूर यहाँ जेल पर पड़ा हूँ, मेरी रिहाई के बारे में बात करना। लेकिन वो आदमी जब आज़ाद हुआ तो वो भूल गया ये बात। उसके बाद बादशाह ने एक बड़ा अजीबोगरीब ख्वाब देखा। बादशाह ने क्या ख्वाब देखा? अच्छा, हजरत यूसुफ के वाक़े में ख्वाब कई बार आ रहा है। बादशाह ने ये ख्वाब देखा कि 7 दुबली दुबली गाय 7 मोटी मोटी गाय को खा रही है, और बादशाह ने देखा कि 7 हरी हरी बालियां हैं दाने की और 7 सूखी सूखी बालियां। बादशाह ने अपने दरबारियों से पूछा कि मैंने ऐसा ऐसा ख्वाब देखा। अब दरबारी जो थे वो बेवकूफ़ किस्म के लोग थे। भाई अगर आपको कोई इल्म नहीं आ रहा है, किसी चीज़ की नॉलेज नहीं है, तो आप बोल दो मुझे नहीं आता। दरबारियों ने ये नहीं कहा मुझे हमें नहीं आता है, उन्होंने कहा अज़गास व अहलाम, ये तो बस किस्से कहानियां हैं, ये तो ख्वाब वैसे ही आते रहते हैं, ख्वाबों की कोई हकीकत नहीं। तो वो आदमी जो बादशाह को शराब पिलाता था, उसे याद आ गया कि एक आदमी है जो इस ख्वाब की ताबीर बता सकता है, और उसने कहा कि मैं इसकी ताबीर आपको बताऊंगा। अब वो डायरेक्ट जेल में आया, और जेल में आते ही डायरेक्ट हजरत यूसुफ से कहा कि ए यूसुफ, ए सिद्दीक, ए सच्चे यूसुफ, एक ख्वाब की ताबीर बताओ। ये नहीं कहा कि ये ख्वाब बादशाह ने देखा है, उसने डायरेक्ट कहा कि मुझे ख्वाब की ताबीर बताओ। ख्वाब ये है कि 7 मोटी मोटी गाय को 7 दुबली दुबली गाय खा रही है, और 7 हरी बालियां हैं 7 सूखी बालियां, इस ख्वाब की ताबीर क्या है। हजरत यूसुफ जो कई साल से जेल में है, चाहते तो कंडीशन रख देते कि भाई तुम तो एक नंबर के एहसान फरामोश आदमी हो, नमक हराम आदमी हो, मैंने तुम्हारे ख्वाब की ताबीर तुमको बताई, तुमसे कहा कि बादशाह के सामने मेरा जिक्र करना, तुमने तो मेरी कोई मदद नहीं की और आ जाए हो मेरे पास ख्वाब की ताबीर पूछने। मगर ये यूसुफ अलैहिस्सलाम थे, कैरेक्टर उनका बहुत आला था, उन्होंने ख्वाब की ताबीर बताई, कहा कि 7 साल आप लोग जमीन में खेती करेंगे, अनाज को बोएंगे, और उसके बाद अपने खाने भर का जो अनाज है उसको खा करके बाकी अनाज को स्टोर करेंगे, क्योंकि अगले 7 साल जबरदस्त कहत पड़ेगा, और जो आपने अनाज स्टोर करके रखा होगा वही अनाज आपके काम आएगा, और फिर 1 साल जोरदार बारिश होगी जिसमें लोग खूब फलों का रस निचोड़ेंगे। अब जब वो बादशाह का जो खादिम था उसने आकर के बादशाह को बताया कि ये ख्वाब की ताबीर, तो बादशाह बड़ा हैरान हुआ, उसने कहा कौन है भाई, उसको लाओ हमारे सामने, इसने इतनी बेहतरीन हमारे ख्वाब की ताबीर बताई है, उसने हमारे आने वाले फ्यूचर की एक प्लानिंग दे दी, उसने हमको एक बहुत बड़े खतरे से हमें बचा लिया, लाया जाए उसको। अब हजरत यूसुफ की रिहाई का ऑर्डर आ गया कि चलो भाई बादशाह ने आपको बुलाया। अब हजरत यूसुफ अगर चाहते तो रिहाई का ऑर्डर मिल रहा था, आसानी से निकल रहे थे, उन्होंने कहा नहीं नहीं जाइए, पहले ये पता करवाइए कि मुझे किस जुर्म में की सजा दी जा रही है, मैं क्यों यहां जेल में सड़ रहा हूं कई सालों से। तो बादशाह ने, बादशाह के सामने जब ये केस आया तो बादशाह ने उन औरतों को बुलवाया, अजीज़ मिस्र की जो सहेलियां थी, जो औरतें थी उनको भी बुलवाया, अजीज़ मिस्र की बीवी की जो सहेलियां थी और अजीज़ मिस्र की बीवी को भी बुलवाया, सबको बुलवाया, और कहा कि बताओ क्या मामला है, यूसुफ के बारे में तुम क्या कहते हो, यूसुफ इतने दिन तक जेल में थे, क्यों थे। तो उन सब ने इस बात का इकरार किया कि यूसुफ बिल्कुल पाक दामन है, बिल्कुल बरी है, यूसुफ की कोई गलती नहीं। अब उस मौके पर जुलैखा ने, अजीज मिस्र की बीवी ने, जब देखा कि अब सारा मामला दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है, तो उसने भी हकीकत का इकरार कर लिया और कहा कि अल आन हस हसल हक, अब हक बिल्कुल वाज हो गया, अब बात बिल्कुल क्लियर हो गई, और मैंने यूसुफ को बहकाने की कोशिश की थी, गलती मेरी थी। अब उसके बाद हजरत यूसुफ ने कहा कि अजीज मिस्र ये जान ले, लम अखुन हो बिल गई, कि मैंने उसकी गैर मौजूदगी में उसकी बीवी के साथ कोई गलत काम नहीं किया है और मैंने कोई खयानत नहीं की है। अब यहां से 13वां पारा स्टार्ट हो रहा है। वमा उबर्रु नफ्सी इन्न नफ्स लअम्मारतुम बिस्सूइ इल्ला मा रहिम रब्बी, और ए बादशाह सलामत, अगर इस औरत ने मुझे बहलाने की कोशिश की, मुझे गलत ट्रैक पर ले जाने की कोशिश की और मैं बच गया, तो मैं इसमें अपनी कोई बड़ाई नहीं समझता हूँ, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं है।
इन्न नफ्स लअम्मारतुन बिस्सू, इंसान का जो नफ्स होता है, इंसान का नफ्स तो इंसान को गुनाहों पर उभारता रहता है, इंसान का नफ्स तो नफ्स अम्मारा होता है, इंसान का नफ्स तो उसको गलत काम के ऊपर उभारता रहता है। इल्ला मा रहिम रब्बी, सिवाय उसके जिसके ऊपर अल्लाह ताला अपना रहम कर दे, जिसके ऊपर अल्लाह का रहम हो जाए वही बच सकता है, वरना इंसान का नफ्स तो इंसान को बहकाता रहता है। यहां ये बात नोट कर दीजिए कि कुरान करीम में नफ्स की तीन किस्में बताई गई। नफ्स के तीन टाइप्स होते हैं, तीन तरीके के नफ्स होते हैं। एक तो यहां जिक्र किया गया नफ्स अम्मारा, इंसान का नफ्स इंसान को गलत काम के ऊपर उभारता है, और एक होता है नफ्स लवामा, जिसका जिक्र अल्लाह ने 29वें पारे में किया, ला उक्सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक्सिमु बिन्नफ्स लवामा, मैं कसम खाता हूं नफ्स लवामा की। नफ्स लवामा किसको कहते हैं? नफ्स लवामा का मतलब यह है कि इंसान जब गलत काम करे तो उसका नफ्स उसको मलामत करे, उसका नफ्स उसको टोके कि तू गलत कर रहा है। तो इंसान के नफ्स की ये दूसरी किस्म है। और ये नफ्स क्या होता है? नफ्स हमारे अंदर की एक आवाज़ होती है। हम जो ख्वाहिशात करते हैं, जो हमारी डिज़ायर्स होती है, वो हमारे नफ्स से पैदा होती है। तो अब नफ्स अम्मारा ये सबसे थर्ड क्लास है, जो इंसान को बुराई पर उभारता है। फिर सेकंड लेवल पर क्या है? नफ्स लवामा, ये इंसान को गलत काम पर टोकता है। और नफ्स की तीसरी किस्म है नफ्स मुतमईना, जिसका कुरान में सूरह फज्र के अंदर 30वें पारे में जिक्र है। नफ्स मुतमईना जो होता है वो इंसान को गलत काम से रोकता भी है और इंसान को नेकी के काम पर उभारता है और इंसान को सही ट्रैक पर लेके जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ नफ्स अम्मारा का जिक्र किया। अब जब हजरत यूसुफ की बेगुनाही साबित हो गई तो बादशाह ने कहा लेके आओ यूसुफ, यूसुफ को ले आओ, अस्तखलिस होले नफसी, मैं अपना खास आदमी यूसुफ को बनाऊंगा। अब जब यूसुफ अलैहिस्सलाम आए और बादशाह ने हजरत यूसुफ से बात किया, काल इन्नकल यौम लदैना मकीनुन अमीन, कहा कि ए यूसुफ, आज के बाद आप मेरे खास आदमी हैं, आप मेरे पास मकाम और मर्तबे वाले हैं, मेरे करीब रहने वाले हैं। इससे एक नुक्ता यह साबित हुआ कि किसी कंपनी में जॉब के लिए सिर्फ रेज्यूम काफ़ी नहीं है, सिर्फ बायोडाटा काफ़ी नहीं है, इंटरव्यू भी बहुत ज़रूरी चीज़ है। अभी तक बादशाह ने हजरत यूसुफ का रेज्यूम देखा था, हजरत यूसुफ का टैलेंट देखा था, उनकी बेगुनाही का सबूत देखा था, लेकिन जब यूसुफ अलैहिस्सलाम से बातचीत किया, उनका इंटरव्यू लिया, तो और ज़्यादा उनकी कदर कीमत उसके दिल में आ गई और कहा कि आज से तुम हमारी नज़र में बहुत ऊँचे मकाम के हो, तुम हमारे करीब हो। हजरत यूसुफ ने कहा इजअलनी अला खज़ाइनिल अर्ज, बादशाह सलामत मेरी एक राय है कि आप मुझे वजीर खुराक बना दीजिए, फूड मिनिस्टर बना दीजिए। 7 साल तहत साली आने वाली है, उसकी प्लानिंग करना है, और मैं जानकार आदमी हूँ, हफीज़ुन अलीम, मैं हिफाजत करने वाला भी हूँ और मैं अलीम हूँ, जानकार भी हूँ, मैं इस चीज़ को अच्छी तरीके से मैनेज करूँगा। तो मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि आप मुझे ज़मीन के ख़जानों का मालिक बना दीजिए, मुझे ज़मीन की जो पैदावार होती है, जो खुराक ज़मीन से पैदा होगी, उसका आप मुझे मिनिस्टर बना दीजिए। इसमें एक नुक्ता ये है कि ओहदा मांगना तो सही नहीं है, अल्लाह के नबी ने ओहदा मांगने से मना किया है, लेकिन जब हालात ऐसे हों कि कोई ओहदा ऐसा है, कोई ज़िम्मेदारी ऐसी है कि अगर आपने वो ज़िम्मेदारी नहीं ली तो इस बात का खतरा है कि दूसरा कोई नालायक उस जिम्मेदारी पर बैठ जाएगा और आवाम का नुकसान होगा, तो ऐसे मौके पर कहा जा सकता है कि इस जिम्मेदारी को मैं उठा सकता हूं और ओहदा मांगा जा सकता है। और दूसरा सबक यह मिला कि अपनी ऐसी खूबी, जिस खूबी का इजहार करना जरूरी हो, ऐसी खूबी को जाहिर किया जा सकता है। अपनी तारीफ करना तो सही नहीं है, लेकिन मौका जब ऐसा मौका आ जाए कि अगर हमने अपने उस टैलेंट और अपनी उस खूबी का जिक्र नहीं किया तो बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है, तो ऐसे मौके पर अपनी खूबी को बयान किया जा सकता है। और तीसरा सबक यह मिला कि एक लीडर के अंदर दो क्वालिटी यहां बताई गई कि जो लीडर होगा उसके अंदर दो क्वालिटी होनी चाहिए। एक वो हफीज हो, हफीज का मतलब हिफाजत करने वाला, बेईमान ना हो, और अलीम हो, नॉलेजेबल हो। और दो क्वालिटीज अल्लाह ताला ने सूरह कसस में बयान की हजरत मूसा के वाक्य में। मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था कि जिसको तुम मुलाजिम रखो उसके अंदर दो चीजें होनी चाहिए, एक तो वो कवि होना चाहिए, एक अमीन होना चाहिए। कवि का मतलब ताकतवर और अमीन का मतलब अमानतदार। तो एक बेहतरीन लीडर के अंदर चार क्वालिटीज होती हैं, एक तो वो हिफाजत करने वाला होता है, हफीज,
दूसरे अलीम होता है, तीसरे ताकतवर होता है। ताकतवर का मतलब कि जो जिम्मेदारी उसको दी जाए उस जिम्मेदारी को उठाने के लायक हो, और चौथी चीज़ ये है कि वो अमीन हो, अमानतदार हो, वो अपनी जिम्मेदारी सही तरीके से निभाता हो। अब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम वज़ीर ख़ज़ाना बन गए, अजीज़ मिस्र की जो पोस्ट थी उस पोस्ट पर पहुँच गए हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। अब वो कहत साली पड़ी, सूखा पड़ा। अब जब ये सूखा पड़ा तो हर तरफ पड़ा। अब जो गांव था हजरत यूसुफ का कनान, उस गांव में भी सूखा पड़ा और हर तरफ लोग परेशान थे अनाज के दाने दाने को, लेकिन मिस्र के अंदर अनाज की कोई कमी नहीं थी क्योंकि वहां के फूड मिनिस्टर थे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। तो दूर दूर से लोग आते थे वहां और कीमत दे करके अनाज लेके जाते थे। तो हजरत यूसुफ के भाइयों को भी पता चला कि वहां अनाज मिल रहा है, वो सब कीमत दे करके पहुंचे। हजरत यूसुफ तो पहचान गए, उन लोगों ने नहीं पहचाना। हजरत यूसुफ ने पूछा कि आप लोग कितने भाई हैं? बोले हम लोग 11 भाई हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम का नाम काट काट दिया, कहा कि 11 भाई हैं। तो बोले 10 ही क्यों आए हो, 11 में क्यों नहीं आए? कहा कि उनको हमारे बाप ने आने नहीं दिया। तो हजरत यूसुफ ने उनको अनाज दिया और कहा अगली बार जब आना तो अपने उस भाई को लेके आना, वरना मैं अनाज नहीं दूंगा। तुम आना तो उस भाई को लेके आना, वरना अनाज मैं नहीं दूंगा। और जब वो जाने लगे तो वो जो कीमत लेकर के आए थे अनाज की, वो कीमत भी हजरत यूसुफ ने उनके झोले में, उनके थैले में रखवा दी। अब ये लोग जब पहुंचे वापस अपने गांव, तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम से कहा कि हम लोग अनाज लेकर के आए हैं और अगली बार हमको अनाज नहीं मिलेगा जब तक हम अपने छोटे भाई बिन्यामीन को लेकर के नहीं जाएंगे। यहां ये बात नोट कर लीजिए कि हजरत यूसुफ और हजरत बिन्यामीन ये दोनों सगे भाई थे, बाकी 10 भाई अलग मां से थे और ये दो भाई अलग मां से थे। हजरत यूसुफ के सगे भाई थे बिन्यामीन। तो जब यूसुफ अलैहिस्सलाम का वाकया पेश आया तो उसके बाद हजरत याकूब बिन्यामीन को भी कहीं लोगों के साथ जाने नहीं देते थे। तो इन लोगों ने कहा कि अब्बा जान उसे नहीं भेजेंगे तो अगली बार अनाज नहीं मिलेगा। उसके बाद जब अनाज का थैला खोला तो देखा जो कीमत थी वो कीमत भी वापस मिल गई। कहा अब्बा जान अब और क्या चाहिए, अब अगली बार आप बिन्यामीन को हमारे साथ भेजें। हजरत याकूब ने कहा क्या मैं तुम्हारे ऊपर भरोसा करूं, जैसे यूसुफ के मामले में भरोसा किया था, मैं नहीं भेजूंगा। जब तक तुम अल्लाह का नाम लेकर के, अल्लाह की कसम खा करके ये वादा नहीं करोगे कि तुम उसे लेकर के आओ, तब तक मैं तुम्हारे साथ बिन्यामीन को नहीं भेजूंगा। चुनांचे सारे भाइयों ने अल्लाह का नाम लेकर के वादा किया, कसम खाई कि हम बिन्यामीन को लेकर के आए। उसके बाद जब ये लोग जाने लगे तो हजरत याकूब ने कहा कि ऐ मेरे बच्चों, तुम लोग एक दरवाजे से मत दाखिल होना, या बनिया ला तदखुलु मिन बाबिन वाहिद, ऐ मेरे बच्चों एक दरवाजे से दाखिल मत होना, अलग अलग दरवाजे से शहर में दाखिल होना, कहीं नजर न लग जाए 11 जवान बेटे किसी के हों और एक साथ जा रहे हों, खूबसूरत हों तो नजर लग सकती है। यहां यह बात नोट कर लीजिए कि नजर का लगना बरहक है, नजर लगती है, और नजर लगने से बचने की तरकीब भी शरीयत में बताई गई कि जहां तक हो सके बहुत शो ऑफ ना किया जाए, अपनी नेमतों को, अपनी खूबसूरती को, अपनी दौलत को बहुत शो ऑफ ना किया जाए। और नजरे बद से बचने के लिए दुआ भी सिखाई अल्लाह के नबी ने, बच्चों को नजर लगती है, अल्लाह के नबी ने दुआ सिखाई, औज़ु बिकलिमातिल्लाहि तामा मिन कुल्लि शैतानिन वहामा व मिन कुल्लि ऐनिन लामा, ये दुआ बच्चों को पढ़ करके दम कर दीजिए, इंशाअल्लाह वो नजरे बद से महफूज रहेंगे। तो हजरत याकूब ने कहा कि एक दरवाजे से मत जाओ, अलग अलग दरवाजे से जाओ। ऐसा क्यों कह रहे हैं कि ताकि नजर न लगे, लेकिन साथ में यह भी कह रहे हैं कि मेरे बच्चों ये एक तदबीर है जो मैं अपना रहा हूं, लेकिन मैं अल्लाह तबारक व तआला की तकदीर से तुमको नहीं बचा सकता। ये नुक्ता याद रखिए, पॉइंट याद रखिए कि तदबीर तकदीर से नहीं बचा सकती। तदबीर करना हमारा काम है, मगर होगा वही जो तकदीर में लिखा है। और हजरत याकूब ने तवक्कुल का मतलब भी बताया, अल्लाह की जात पर भरोसा का मतलब भी बताया कि अल्लाह के ऊपर भरोसा का यह मतलब नहीं है कि आदमी असबाब इख्तियार ना करे। बीमार हम हो गए, अब हमें अल्लाह के ऊपर भरोसा है, हम डॉक्टर क्या नहीं जाएंगे, जाएंगे। तकदीर तवक्कुल का मतलब यह है कि असबाब को इख्तियार किया जाए मगर असल भरोसा मुसब्बिब के ऊपर, अल्लाह के ऊपर रखा जाए। चुनांचे ये सारे बेटे जब पहुंचे वहां हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास, तो हजरत यूसुफ ने बिन्यामीन से अकेले में कहा कि मैं तुम्हारा भाई हूं, मैं यूसुफ हूं। अल्लाह, क्या मंजर रहा होगा जब बरसों के बाद ये दोनों भाई मिले होंगे। कहा कि मैं तुम्हारा भाई यूसुफ हूं और आज से तुम्हें उदास होने की और गमगीन होने की जरूरत नहीं है, मैं तुम मेरे पास रहोगे, मैं तुम्हें इनके साथ नहीं भेजूंगा। अब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने भाई को रोकना है,
उन बाकी 10 भाइयों के साथ वापस नहीं भेजना है। तो उन्होंने एक तरकीब निकाली, एक हीला निकाला, एक चाल चली उन्होंने। देखिए चाल चलना शरीयत में किसी जायज काम के लिए अगर आप कोई चाल चलते हैं, कोई तदबीर अपनाते हैं, कोई प्लानिंग करते हैं जायज काम के लिए तो जायज है। हाँ, किसी हलाल को हराम करने के लिए अगर आप कोई चाल चलते हैं, कोई हीला करते हैं, या किसी जायज किसी वाजिब चीज से बचने के लिए अगर आप हीला करते हैं तो वो जायज है। यहां चूंकि एक जायज मसला था, अपने भाई को रोकना था, तो हजरत यूसुफ ने क्या हीला अपनाया, उन्होंने जो अनाज को नापने का जो बर्तन था, सोने का जो प्याला था, वो उन्होंने बिन्यामीन के झोले में रखवा दिया। और जब ये काफिला जाने लगा तो हजरत यूसुफ की तरफ से आवाज देने वाले ने आवाज दी, अरे तुम लोग चोरी करके जा रहे हो? तो इन लोगों ने कहा नहीं, हमने तो कोई चोरी नहीं की। कहा नहीं नहीं बादशाह का सोने का प्याला चोरी हुआ है और हमेशा करके तुम लोगों ने लिया है। कहा अरे नहीं नहीं बिल्कुल नहीं, हम लोग चोर नहीं, आप तलाशी दे। अब जब तलाशी ली जाने लगी तो हजरत यूसुफ ने सबसे लास्ट में बिन्यामीन का थैला खुलवाया। बाकी सारे भाइयों का थैला जब खुल गया, आखिर में बिन्यामीन का थैला खोला गया तो उसमें वो प्याला निकला। अब जब बिन्यामीन के थैले से वो प्याला निकला तो उन भाइयों ने कहा अच्छा तो इसने चोरी की है, अरे ये तो चोर है, इसका एक भाई यूसुफ था वो भी चोर था। अल्लाह, इतने साल बीत गए, यूसुफ की नफरत और यूसुफ के खिलाफ जो हसद है वो दिल से नहीं गया। कहने लगे अच्छा ये इसने चोरी की है, फकत सरका खुल्लहु मिन कब्र, इसका एक भाई था वो भी चोर था। हजरत यूसुफ के दिल पर चोट लगी, तकलीफ हुई, मगर शरीफ लोग हर बात जुबान पे कह नहीं देते। जो अच्छे लोग होते हैं, जो आली जर्फ लोग होते हैं, वो हर बात जुबान से कह नहीं देते। हजरत यूसुफ ने दिल में इस बात को रखा, दिल में कहा अंतुम शर्रुम मकाना, तुम लोग बुरे हो, मुझे चोर कह रहे हो, तुम लोग बुरे हो, अल्लाह ताला खूब जानता है जो तुम हरकतें कर चुके हो कर रहे। उसके बाद हजरत यूसुफ पहले उन लोगों से इकरार करवा चुके थे कि अगर जिसके सामान में चोरी का सामान मिला उसको हम गिरफ्तार करके अपने पास रख लेंगे। तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि इसको हम रख लेंगे अपने पास। तो उन लोगों ने कहा अरे अजीज मिस्र, इसको छोड़ दीजिए, हमने अपने बाप से वादा लिया है, आप किसी और को ले लीजिए लेकिन इनको छोड़ दीजिए। हजरत यूसुफ ने कहा नहीं, ये तो नहीं कर सकता, जिसने सामान चुराया है, जिसके थैले में सामान निकला है, हम उसी को गिरफ्तार करें। चुनांचे हजरत यूसुफ ने बिन्यामीन को रोक लिया। अब जब वो भाई वहां से सब निकले 10 भाई, तो उनमें से जो बड़ा भाई था उसने कहा मैं यहां से नहीं जाऊंगा, मैं यहां से नहीं जाऊंगा जब तक बिन्यामीन को लेकर नहीं जाऊंगा, जाओ हमारे वालिद से कह दो कि उनके बेटे ने चोरी की है और ये सारा मामला आया है, मैंने अल्लाह का नाम लेकर के बाप से वादा किया था मैं यहां से नहीं जा सकता। अब बाकी 9 भाई पहुंचे अपने बाप के पास और जाकर के कहा कि अब्बा जान आपके बेटे ने चोरी की है। ये नहीं कहा हमारे भाई ने चोरी की, कहा इन नबनक सरक, आपके बेटे ने चोरी की है और हमें पता है कि आप हमारी बात का यकीन नहीं करेंगे, काफिला आया है काफिले वालों से पूछ लीजिए, जो लोग हमारे साथ गए थे उनसे पूछ लीजिए। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने फिर वही बात कही जो यूसुफ के गायब होने पर कही थी, फसब्रुन जमील, मैं सब्र जमील करता हूं। अच्छा, सब्र के साथ जमील का लफ्ज जो लगा, जमील के माने होते हैं खूबसूरत, तो सब्र जमील क्या होता है इसको समझ लीजिए। सब्र जमील का मतलब होता है वो सब्र जिसमें शिकवा ना किया जाए किसी से, किसी इंसान के सामने अगर आपने शिकवा कर दिया तो फिर सब्र नहीं किया आपने। सब्र जमील का मतलब है कि अल्लाह की बारगाह में तो शिकवा किया जाए, किसी इंसान के पास शिकवा ना किया जाए। हजरत याकूब ने कहा फसब्रुन जमील, असल्लाहु अय्यातियनी बिहिम जमीया, मुझे उम्मीद है अल्लाह ताला मेरे तीनों बच्चों को ले आएगा, बड़ा बेटा भी नहीं आया है, बिन्यामीन भी नहीं आए, यूसुफ भी लापता है, मुझे उम्मीद है अल्लाह तीनों को ले आएगा। उसके बाद हजरत याकूब अलैहिस्सलाम पलटे और पलट करके रोने लगे। शरीफ इंसान अपनी कमजोरी के आंसू किसी के सामने दिखाना नहीं चाहता है, एक शरीफ इंसान, एक बाइज्जत इंसान अपने आंसुओं को किसी के सामने दिखाना नहीं चाहता है। याकूब अलैहिस्सलाम बूढ़े हो चुके हैं, आंखें जा चुकी हैं यूसुफ के लिए रोते रोते, मगर पलट करके रो रहे हैं, बच्चों के सामने नहीं रो रहे हैं। या असफा अला यूसुफ, हाय मेरा यूसुफ, यूसुफ के जाने पर अफसोस का इजहार कर रहे हैं। वबयज्जत अयनाहु मिनल हुज्न वहुवा कज़ीम, और उनकी आंखें सफेद हो गई थी, उनकी आंखों की रोशनी खत्म हो गई थी गम को दबाने की वजह से, गम को छिपाने की वजह से। बच्चों ने कहा कि आप अपनी जान को हलाक कर देंगे यूसुफ के चक्कर में, यूसुफ को आज तक आप याद करते हैं। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा
इन्नमा अश्कू बत्ती व हुज़्नी इलल्लाह, मैं अपना शिकवा तो अल्लाह की बारगाह में करता हूँ, मैं तुम्हारे सामने तो शिकवा नहीं कर रहा हूँ, तुमसे कोई शिकवा नहीं है, शिकवा तो अल्लाह की बारगाह में है। अय अल्लाह मेरे यूसुफ को लौटा दे, मेरे यूसुफ को मेरी आंखों के सामने ले आ। बुढ़ापे में रो रहे हैं हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। इससे एक बात यह भी पता लगी कि रोना इस्लाम में गम की वजह से रोना यह मना नहीं है, रो सकते हैं। कोई गम है, कोई ट्रेजेडी है, कोई हादसा हो गया, रो सकते हैं, रोना मना नहीं है। मना क्या है? नौहा करना, मना है मातम करना, मना है कपड़े चाक करना, मना है सीना पीटना। बच्चे का इंतकाल हो गया, बाप का इंतकाल हो गया, माँ का इंतकाल हो गया, आंखों में आंसू आ गए, कोई गलत बात नहीं। हमारे नबी रोए, हमारे नबी का अपना बच्चा इब्राहिम रजी अल्लाह तआला नबी की गोद में दम तोड़ रहा है, अल्लाह के नबी रो रहे हैं। और रोते हुए क्या कहा आपने? इन्नल अईना तदमा वल क़ल्ब यहज़ुन वला नक़ूलु इल्ला मा यरज़ा रब्बुना। ऐ मेरे बच्चे इब्राहिम, तेरे बाप की आंखों से आंसू बह रहे हैं, तेरे बाप का दिल गमगीन है, मगर तेरा बाप अपनी जुबान से कोई ऐसी बात नहीं निकालेगा जिससे अल्लाह नाराज हो जाए। तो सब्र, सब्र का यह मतलब नहीं है कि आदमी रो नहीं सकता है। उसके बाद हजरत याकूब ने अपने बच्चों से कहा, या बनी यज़हबू फतहस्ससु मिन यूसुफ वाखी। ऐ मेरे बच्चों, जाओ और यूसुफ को भी तलाश करो, और यूसुफ के भाई को भी तलाश करो, यूसुफ को तलाश करो, क्योंकि हजरत याकूब को पता है मेरा यूसुफ, मेरे यूसुफ ने बचपन में वो ख्वाब देखा था, 11 सितारे सजदा कर रहे हैं, चांद सजदा कर रहा है, सूरज सजदा कर रहा है, अभी सितारों ने सजदा किया नहीं, और मेरा बच्चा मर जाए, मेरा बच्चा गायब हो जाए, ऐसा नहीं हो सकता, यूसुफ जिंदा है। जाओ यूसुफ को तलाश करो। वला तयसु मिन रूहिल्लाह, और ऐ मेरे बच्चों, अल्लाह की रहमत से कभी मायूस न होना, इन्नहु ला ययसु मिन रूहिल्लाह इल्लल कौमुल काफिरून। अल्लाह की रहमत से तो वही लोग मायूस होते हैं जो काफिर होते हैं। मायूसी इंसान को लेजी बनाती है। इंसान हमेशा उम्मीद का दामन न थोमे, ना छोड़े। उम्मीद एक ऐसी चीज है जो इंसान को मेहनत करने पर और कोशिश करने पर आमादा करती है, और मायूसी इंसान को सुस्त बना देती है। हजरत याकूब ने कहा, मेरे बच्चे जाओ तलाश करो, यूसुफ को लेके आओ। अब ये सब भाई फिर पहुंचे अजीज मिस्र के पास, हजरत यूसुफ के पास, और हजरत यूसुफ के पास जाकर के गिड़गिड़ाने लगे, अय्युहल अजीज, ए अजीज, मस्सना व अहलना दुर्रू, हमारे गांव में सूखा पड़ा हुआ है, भूख प्यास की तकलीफ का आलम है, वजीना बेबिजातिन मुजातिन, हम ये थोड़ा सा माल थोड़ी सी कीमत लेकर के आए हैं, फऔफी लनल कईल, ऐ अजीज मिस्र, हम पर करम कर दीजिए, हमको पूरा पूरा अनाज तौल करके दे दीजिए, व तसद्दक अलैना, और थोड़ा सा सदका खैरात के तौर पर भी हमें दे दीजिए, इन्नल्लाह यजज़िल मुतसद्दिकीन, अल्लाह ताला सदका खैरात करने वालों को बेहतरीन बदला देता है। अब हजरत यूसुफ से बर्दाश्त नहीं, भाई आज उनके सामने खैरात मांग रहे हैं। कहा कि कुछ याद है तुम लोगों ने यूसुफ के साथ क्या किया था, कुछ याद है यूसुफ और यूसुफ के भाई के साथ क्या किया था तुमने? अब इन लोगों ने गौर किया कि ये यूसुफ लग रहे हैं। कहा कि अइन्नका लअन्त यूसुफ, आप यूसुफ तो नहीं है? हजरत यूसुफ ने कहा कि हाँ, अना यूसुफ व हाजा, मैं यूसुफ हूं और ये मेरा भाई बिन्यामीन है। कद मन्नल्लाहु अलैना, अल्लाह ने हम पर एहसान किया है, इन्नहु मन यत्तकी व यस्बिर फइन्नल्लाहा ला युदीउ अजरल मुहसिनीन, जो तकवा इख्तियार करेगा और जो सब्र करेगा तो अल्लाह ताला ऐसे नेक लोगों का अजर कभी जाया नहीं करेगा। यूसुफ अलैहिस्सलाम के पूरे वाकये का खुलासा इसी एक आयत में, यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी में दो चीजें हैं, तकवा है, सब्र है। जुलेखा के दामन से, जुलेखा के गुनाह से अपने आप को बचाया, ये तकवा था। जेल में चले गए, ये सब्र था। भाइयों ने कुएं में डाल दिया, ये सब्र था। बाप से दूर हो गए, ये सब्र था। गुनाह से अपने आप को बचाया, ये तकवा था। हजरत यूसुफ ने कहा, जो सब्र करेगा और जो तकवा अपनाएगा तो अल्लाह ताला उसका अजर कभी जाया नहीं करता। अब भाइयों ने इकरार किया, भाइयों ने इकरार किया कि हाँ यूसुफ, हमसे गलती तो हो गई, हम मानते हैं हमने गलत किया आपके साथ। अब भाइयों ने जब अपनी गलती मान ली तो अब यूसुफ अलैहिस्सलाम अगर चाहते सजा दे देते, चाहते बुरा भला कह देते, पावर में है, अख्तियार में है, आज मिस्र की एक बड़े ओहदे पर है, अजीज मिस्र की कुर्सी पर है, मगर वो यूसुफ अलैहिस्सलाम قال لا تسريب عليكم اليوم يغفر الله لكم, कहा जाओ आज के बाद यूसुफ कभी तुम्हारी गलती का नाम भी नहीं लेगा,
कभी तुम्हें आर नहीं दिलाएगा, कभी तुम्हें शर्मिंदा नहीं करेगा, जाओ अल्लाह तुमको माफ़ करे। उसके बाद अपने भाइयों से कहा, ये मेरा कुर्ता है, जाओ ये कुर्ता मेरे बाप के पास लेके जाओ, और इस कुर्ते को जैसे ही मेरे बाप के ऊपर डालोगे, अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह की तरफ से ये मोजज़ा होगा कि मेरे बाप की आंखों की रोशनी आ जाएगी। और इधर जब ये कुर्ता लेकर के ये लोग निकले हैं मिस्र से, उधर कनान में, वहां से कई सौ किलोमीटर दूर, याकूब अलैहिस्सलाम कहते हैं, इन्नी लअजिदु रीहा यूसुफ, अगर तुम लोग मेरे बारे में ये ना कहोगे मैं सठिया गया हूं, मैं पागल हो गया हूं, तो पता नहीं क्यों मुझे यूसुफ की महक आ रही। लोगों ने कहा आपका दिमाग खराब हो गया, यूसुफ यहां कहां मिले। लेकिन जब ये काफिला पहुंचा और हजरत यूसुफ का कुर्ता जब हजरत याकूब के ऊपर डाला गया, उनकी आंखें लौट आई, उनकी बिनाई लौट आई, तो कहा मैंने कहा नहीं था कि मैं अल्लाह की तरफ से वो जानता हूं जो तुम नहीं जानते। और एक ये कमाल देखिए कि ये पहली बार जब हजरत यूसुफ का कुर्ता लेके आए थे तब हजरत याकूब को गम दिया था, बेटे की जुदाई का गम दिया था, और आज फिर वही कुर्ता लेकर के आए हैं, मगर आज यूसुफ के मिलने की खबर लेके आए। चुनांचे फिर हजरत याकूब अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी और सारे बच्चे फिर पहुंचे मिस्र में। हजरत यूसुफ ने कहा था सबको लेकर के आना। अब जब सब लोग ये पहुंच गए हजरत यूसुफ के दरबार में, तो फिर 11 भाइयों ने और फिर उनके बाप ने और उनकी माँ ने उनके आगे सजदा किया। उनकी शरीयत में सजदे ताज़ीमी, किसी की रिस्पेक्ट में सजदा करना, किसी के एहतराम में सजदा करना जायज़ था। हमारी शरीयत में सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए जायज़ है, सजदा इबादत की नीयत से भी और सजदा एहतराम की नीयत से भी, अल्लाह के अलावा किसी और के लिए जायज़ नहीं है, उनकी शरीयत में जायज़ था। और जब ये सारे सजदे में गिरे तो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, या अबती हाजही या अबती हाजा ताबील रुया, या ऐ मेरे अब्बा जान, ये वही ख्वाब की ताबीर है जो बचपन में मैंने ये देखा था, जो ख्वाब मैंने बचपन में देखा था, आज उस ख्वाब को अल्लाह ताला ने पूरा कर दिखाया, और अल्लाह ने कितना बड़ा एहसान मेरे ऊपर किया, मुझे जेल से निकाला और आप सबको देहात से ला करके यहाँ मेरे पास जमा कर दिया। बादा अन नज़ग शैतान बैनी व बैन इख्वती, शैतान ने मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान फूट डाल दी थी, लेकिन आज अल्लाह ने हम सबको मिला दिया। ये किरदार देखिए हजरत यूसुफ, ये नहीं कहा कि शैतान ने मेरे भाइयों को बहका दिया था, सारा इल्जाम भाइयों पर नहीं डाला, कहा कुछ गलती मेरी भी थी, शैतान ने हमारे और भाइयों के दरमियान फूट डाल दी थी। ये होता है कैरेक्टर, जो आला कैरेक्टर का इंसान होता है वो अपनी गलती ना भी हो तब भी सामने वाले को शर्मिंदगी से बचाने के लिए कुछ अपनी गलती मान लेता है, और जो घटिया कैरेक्टर का इंसान होता है ना वो अपनी गलती होने के बावजूद भी कभी अपनी गलती नहीं मानता। हजरत यूसुफ ने कहा शैतान ने मेरे और मेरे भाइयों के दरमियान फूट डाल दी थी। अब उसके बाद हजरत यूसुफ अल्लाह की बारगाह में दुआ करते, रब्बी कदा तई तनी मिनल मुल्क वालम तनी मिन तावील अहादीस, ऐ अल्लाह तूने मुझे बादशाहत अता फरमाई, तूने मुझे ख्वाबों की ताबीर का इल्म अता फरमाया, फातिर समावाती वल अर्जी, ऐ जमीन व आसमान के पैदा करने वाले, अंत वलिय्यी फिद दुनिया वल आखिरा, तू दुनिया में भी मेरा मददगार है और आखिरत में भी मेरा मददगार है, तवफ्फनी मुस्लिमन वालहिक़नी बिस्सालिहीन, ऐ अल्लाह तू मुझे मुसलमान बना करके दुनिया से उठाना और नेक लोगों में मुझे शामिल कर। इतने बड़े खुशी का दिन है और हजरत यूसुफ अल्लाह की बारगाह में दुआ कर रहे हैं। पता लगा कि गम के मौके पर और परेशानी के मौके पर तो अल्लाह को सब याद करते हैं, खुशी के मौके पर अल्लाह को याद करना ये कमाल है। हजरत यूसुफ ने उस मौके पर भी अल्लाह को याद किया। तो ये पूरा वाकया है जो मैंने शॉर्ट में हजरत यूसुफ का आपके सामने बयान किया। उसके बाद सूरह यूसुफ के लास्ट में अल्लाह ताला ने एक बात ये बयान की कि नबी ने जो रास्ता बताया है उसी रास्ते पर चलना है और उसी रास्ते की दावत देना। भाई आज बहुत सारे लोग ये दावा करते हैं कि हम तबलीग करते हैं, हम लोगों को बुलाते हैं। भाई किस चीज़ की तरफ बुलाते हो? कोई अपने बुजुर्गों की तरफ बुला रहा है, कोई किसी खास किताब की तरफ बुला रहा है, कोई अपने खास मसलक की तरफ बुला रहा है। बुलाना किसकी तरफ है? दावत किसकी तरफ दे रहा है? وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَقُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي, ऐ नबी आप ऐलान कर दीजिए जो रास्ता मैं लेकर के आया हूँ यही मेरा रास्ता है, कुल हाज़िही सबीली यही मेरा रास्ता है, अदऊ इलल्लाह मैं अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, आना मैं भी बुलाता हूँ, वो मन तबानी और जो मेरी इत्तेबा करते हैं वो भी बुलाते हैं, अला बसीरतिन बसीरत के साथ। तो एक सबक तो ये मिला कि दावत दी जाए तो अल्लाह की तरफ दी जाए, अल्लाह के दीन की तरफ दी जाए,
और दूसरा सबक ये मिला कि दावत का जो आदमी काम कर रहा हो, तबलीग का जो काम कर रहा हो, उसके अंदर बसीरत हो, इल्म हो। जाहिल आदमी तबलीग करेगा तो क्या तबलीग करेगा?